कुछ ऐसे अतरंगी गैजेट बताऊंगा जिन्हें देखने के बाद तो आपका दिमाग ही घूम जाएगा और लास्ट वाले को देखने के बाद तो पक्का आप यही बोलोगे। उससे पहले अगर आप डेली नहाते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, नहीं तो मैं समझ जाऊंगा कि तुम 10 दिन में एक बार नहाते हो। नंबर 1 दोस्तों, इस खतरनाक सी चीज को देखो, ये असल में एक टॉर्च है। इस टॉर्च को नॉर्मल मत समझना, ये टॉर्च बहुत ही पावरफुल है। ये अपनी तेज रोशनी की मदद से किसी भी चीज को जला सकती है और इसे कांच वगैरह भी तोड़ सकते हो और ये रात को दिन बना देती है। नंबर 2 दोस्तों, अब ये प्लेन गैजेट को भी देख लो। इसको अपने घर पे ला सकते हो, जिसको आपको बोर्ड में लगाकर ऑन कर लेना है, जिससे ये प्लेन हवा में उड़ने लगेगा और ये दिखने में काफी गजब का लगता है। नंबर 3 पे है ये वाला गैजेट। इसकी मदद से आप किसी भी प्रकार के टैटू छाप सकते हो। इसको आपको अपने फोन से कनेक्ट कर लेना है, जिससे जो भी टैटू सेलेक्ट कर लिए हो वो आप छाप सकते हो।